अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ तमाम वीवर्स खैरियत से होंगे। मलेशिया के शहर कुआलालंपुर से तमाम वीवर्स को खुश आमदीद। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट में लेबर या जनरल वर्कर का क्या काम होता है और उनकी कितनी सैलरी होती है। ये तमाम तफसील आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि आने वाली वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सकें। ये साथ ही जनरल वर्कर जो कि काम कर रहे हैं कंक्रीट हैकिंग वगैरह, तो आइए इनका काम देखते हैं और आपसे भी शेयर करते हैं। लेबर या जनरल वर्कर जिसके पास हुनर नहीं होता तो उसको फिर इस तरह के काम मिलते हैं। ये देखें, देखने में आसान लगता है लेकिन इतना आसान काम नहीं है ये। ये दो पार्टनर हैं, ये खड़ा हुआ और ये एक लगा हुआ है हैकिंग पे। आधा आधा घंटा या एक एक घंटा इस तरह एक काम करता है, दूसरा रेस्ट करता है। ये तरतीब होती है क्योंकि भारी काम होता है ये हैकिंग का। ये निशान लगे होते हैं, यहाँ पे ये निशान लगा हुआ है, ये देखें। यहाँ पे भी हैकिंग होगी, इस तरह मार्किंग कर जाते हैं चेकिंग करके, उसके बाद हैकिंग वाले अपना काम करते हैं। नॉर्मल ये मेन कोड में ही आते हैं हैकिंग वाले भी। 70-75 रिंगट इनकी बेसिक सैलरी चल रही है, जो कि 1 रिंगट 65-66 रुपये का है इस वक्त पाकिस्तान में। एक अनस्किल्ड वर्कर के तौर पर आपको ये काम भी करना पड़ सकता है। जब ये दीवारों पे या ज़मीन पे हो तो फिर काफ़ी, यानी कि ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, काफ़ी हद तक आसान रहता है। लेकिन अगर छत पे करना पड़ जाए यही काम तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। साथ अपना मुंह भी बचाना होता है, साथ में काम भी करना होता है, साथ में प्रोग्रेस और एवरेज भी देनी होती है कि आपने कितना काम किया है। ये सिस्टम है। अनस्किल्ड वर्कर के तौर पर यही मुश्किलात होती हैं। अगर दिन भर आपको यही काम करना पड़े, सुबह 8 बजे से लेकर रात 10 बजे तक, तो पता चल जाता है शाम तक बंदे को कि वाकई कोई काम किया है। यही फ़र्क है कि लेबर में और कारीगर में। अगर कोई हुनर आपके पास होगा तो हुनर की बेस पे आपको सैलरी भी ज़्यादा मिलेगी, जबकि कारीगर होता है उसकी इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं होती, सिर्फ वो उस मेहनत की बेस पे पैसे कमाता है जो उसने माजी में एक वक्त लगा कर अपना एक कोई हुनर सीखा है, जो अपना टाइम ज़ाया किया है, तो मुस्तकबिल में वो उसी बेस पे पैसे कमाता है और उसकी सैलरी भी एक हेल्पर से ज़्यादा होती है। जबकि एक लेबर में, ठीक है, लेबर का काम भी सख्त होता है, ज़्यादा होता है, जबकि इतनी सैलरी भी नहीं होती। यहाँ पे नॉर्मली 65-70 इतनी चल रही है, ठीक है। जॉब क्राइसिस की वजह से लोगों को ब्लैकमेल करके, भाई अगर आपने काम पे आना है तो आ जाएं, वरना हम आपको इससे ज़्यादा नहीं दे सकते, ठीक है। जो फारिग बंदा है उसको 50-55 पे भी रख रहे हैं। इस तरह नॉर्मल 70-75 है, लेकिन बेरोज़गारी का फ़ायदा उठा के उसको 55-60 इस तरह भी सैलरी मिलती है। यहाँ पे ये देखें, मार्बल का काम भी साथ साथ हो रहा है, क्योंकि बेशुमार शोबे होते हैं एक कंस्ट्रक्शन की फील्ड के अंदर। ये मार्बल वाले अपना काम कर रहे हैं, मार्बल, टाइलें और ऊपर सीलिंग वगैरह का काम है। और ये इस साइड पे ये शीशा है और ये लिफ्टें लग रही हैं, लिफ्टों वाले अपना काम कर रहे हैं। ये देखें, इनमें से कोई भी स्किल आपके पास हो तो आप स्किल की बेस पे अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। ये ऊपर सीलिंग का काम है। ये थी आज की वीडियो, जिसमें आपके साथ जनरल वर्कर या लेबर का काम और उसकी सैलरी की डिटेल्स इंफॉर्मेशन शेयर की। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आप मलेशिया से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और मलेशिया के वीलॉग देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, ताकि आने वाली वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।